नमस्कार दोस्तों। तो आज मैं इस वीडियो में दिखाऊंगा कैसे आप Redmi का फ़ोन पर साउंड प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। तो बहुत सारे दिन से मेरा फ़ोन पर साउंड बहुत कम आ रहा था। इसके बाद मैं एक ट्रिक सीखा जो आपको दिखाने वाला हूँ। तो इसके लिए फर्स्ट आपको सेटिंग्स पर जाना है, ठीक है। इसके बाद आपको ज़रा स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आप आ जाएंगे एडिशनल सेटिंग्स, इस पर आपको जाना है। इसके बाद आपको एक्सेसिबिलिटी इस ऑप्शन पर टैप करना है। इसके बाद आपको जाना है यहाँ पर हियरिंग पर, और ये देखो यहाँ पर जो मोनो ऑडियो का ऑप्शन है इसको आपको ऑन करना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आप दिख पाएंगे ऑडियो बैलेंस का ये ऑप्शन, इसको आपको एकदम मिडिल पर रखना है। ये देखो मिडिल पर आ गया। और इसके बाद आपका साउंड प्रॉब्लम जो है फ़ोन पर एकदम ठीक हो जाएगा। तो वीडियो अच्छी लगी तो ज़रूर सब्सक्राइब करना, लाइक करना और कमेंट करना नहीं भूले।